नमस्कार मित्रों, स्वागत है आपका घर पर समाधान यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, इस वीडियो के माध्यम से हम अपनी एक ऐसे टॉपिक को क्लियर करेंगे जो कि एक आम समस्या है, जैसे कि खांसी एक आम समस्या ही है। लेकिन खांसी जुकाम इन सारी चीज़ों से क्या होता है, कभी कभी हमें इनका दवा लेते हुए भी ये ठीक जो है हम नहीं कर पाते हैं। इसकी वजह है कि या तो हमारे हम किसी चीज़ का परहेज़ नहीं कर पाते हैं, या फिर कोई सही रेमेडी जो है हम यूज नहीं करते हैं। तो इन कारणों से जो है हमें लगातार खांसी बनी रहती है, और धीरे धीरे हमारे जो है गले में कफ और इस प्रकार से जो है हमें और भी भयंकर बीमारियों का सामना करना पड़ता है। तो दोस्तों, हम बात करेंगे कि एक नॉर्मल सी नुस्खे के बताऊंगा मैं इस वीडियो में। तो उससे आप जो है खांसी को, जुकाम को एक एक ही बार में जो है आप ख़त्म कर सकते हो। तो उसके लिए आपको सबसे पहले लेना होगा अदरक। अदरक को क्या करना है, अच्छे तरीके से पीस लेना है। पीसने का मतलब मेरा ये है कि आप उसको जो है थोड़ा काट लें, और पतले पतले टुकड़ों में काट करो। उससे क्या करें, पहले तो सबसे पहले उसको आप क्या करना है, बढ़िया दूध में अच्छे तरीके से उबालना है। ऐसा लगे कि दूध आपका एक गिलास से आधा गिलास दूध रह जाए, आधा गिलास दूध रह जाए। जब उबलता उबलता मतलब इतना आपको उबालना। उसके बाद आपको थोड़ी सी मात्रा में उसमें हल्दी मिला लेनी है। हल्दी ऐड करने के बाद उसमें कुछ मात्रा में आपको वहाँ मिठास के लिए आपको शक्कर यूज नहीं करनी है। आपको वहाँ पे शक्कर यूज नहीं करनी है। आपको उस जगह पर आपको गुड़ यूज करना है। और गुड़ का इतना ध्यान रखें, आप उसको जो है गुड़ को आप उतार लें, पहले दूध को उतार लें। उसके बाद थोड़ा सा ठंडा हो जाए, उसके बाद आप जो उसमें मिलाएं। ना कि ऐसा यदि आप करोगे कि उबलते दूध में यदि आप गुड़ डाल दोगे तो वो जो है दूध जो है फट जाएगा। तो ऐसा ना करें। तो अभी अब हाँ, अभी हमने बस ऐड किया है दूध में। सबसे पहले हमने ऐड किया था अदरक, और दूसरा ऐड किया हमने गुड़। और गुड़ को तो जो है हम लास्ट में ऐड करना है। तो अभी ये तीसरी चीज़ इसमें आपको ऐड करनी है, वो है एक थोड़ी सी मात्रा में सौंफ लें, या फिर इलायची, कोई दो में से किसी एक को लें और उसे भी मिला लें। और कुछ मात्रा में आप क्या करें, जो आपका आटा होता है, उस आटे को क्या करें आप छानें। उसके बाद जो उसमें जो मोटा परत वाला जो भाग रह जाता है, जिसको हम छाछ बोलते हैं, छाछ। तो उस छाछ को आप जो उसमें डालें, और डालने के बाद उबल जाए, वो उबलने के बाद उसको ठंडा करें। ठंडा करने के बाद आप उसे पिए। और ध्यान रखें कि उसको पीने के बाद आपको कम से कम 30 या 50 मिनट आपको आराम करना है। और आप देखोगे कि आपको कुछ ही घंटों में आराम जो है, खांसी से, जुकाम से आराम जो है आपको मिल जाएगा। तो ये था आज का वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना, और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।